अस्सलाम वालेकुम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नाहत रहम करने वाला है। क्या हाल है मेरे सब बहन भाइयों का। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ फरजाना हनीफ और आप देख रहे हैं मेरा चैनल किचन होम गार्डन 786। आज हम बहुत ही मज़ेदार स्वीट डिश बना रहे हैं जो बिल्कुल डिफरेंट है। शाही टुकड़े आज हम बनाएंगे। डिलीशियस रेसिपी बहुत ही कमाल की और मज़े की, मिनटों में तैयार होने वाली। तो ये कितनी क्रीमी और टेक्सचर्स है इसमें, बहुत ही कमाल। अगर आपको वीडियो आज की पसंद है तो ज़रूर सब्सक्राइब करना आपने, तो लाइक करना है, शेयर करना। तो फिर चलते एक नए वीडियो की तरफ। तो वीडियो अपनी को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मेरे पास 1 किलो दूध है। इसको हम दूसरे में बर्तन में डालेंगे, मसलन 4 कप से थोड़ा ज़्यादा है, जिसमें हम ये बर्तन में निकालेंगे आपके सामने जितना हमें चाहिए। ये मैंने एक और बर्तन ले लिया है, इसको थोड़ा साइड पे करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बहुत ही ज़बरदस्त सी रेसिपी बना रहे हैं जो शाही टुकड़े हैं। इसके लिए ये मेरे पास फुल फैट वाला दूध है 1 लीटर। इसको हम सारा डालेंगे, तकरीबन 1 कप के करीब हम रख लेंगे। ये देख लीजिए इतना सामने रखा है, ये हमारे आगे चल के काम आएगा। तो इसको हम चूल्हे पे रखते हैं। ये मैंने चूल्हे पे डाल दिया और ये मेरे पास 1/3 कप चीनी का है, वो भी इसी में साथ डाल देंगे। इसको अब हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। दूध हमारा बॉयल पे आ गया, अच्छा खासा पक गया है। अभी इसको और पकाएंगे, थोड़ा सा इसको गाढ़ा करेंगे, क्रीमी लेके आएंगे। जिसका क्रीमी टेक्सचर होता है इस तरह का गाढ़ा बनाएंगे इसको पहले। ये देखें, ये जो हमने 1 कप के करीब दूध बचाया था वो हम डालते हैं एक प्याले में। ये देखें, साथ इसमें डाल देंगे हम 2 चम्मच भर के कॉर्नफ्लावर के, कॉर्नस्टार्च के, आपके पास जो भी हो वो भी डाल दीजिए। इसमें एक क्रीमी टेक्सचर लेके आएगा और ज़बरदस्त लगेगा। देखिए मैंने 2 भर के इसमें डाल दिए। इसको हम कर लेंगे अच्छे से अब मिक्स। इसके साथ अच्छे से मैं मिक्स कर लेती हूँ। ये देखिए मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया अच्छे से। और साथ ही हम डालेंगे थोड़ा सा फ्रूट कलर। आपके पास लिक्विड है, लिक्विड डाल सकते हैं, दूसरा है तो दूसरा डाल सकते हैं, लेकिन मेरे पास दूसरा ही है तो मैं वो बिल्कुल हल्का सा, इतना सा, ये देख लें, बिल्कुल कलर के लिए उसको मिक्स कर लेते हैं। इसका कलर खूबसूरत आएगा, बहुत ज़बरदस्त लगेगा। हमारे आज के शाही टुकड़े कमाल के शाही टुकड़े बनेंगे। ये दूध हमारा अच्छा पक गया। ये देखिए साथ साथ मलाई को आपने मलाई साइडों से उतार के दरमियान में करनी है कि साथ नहीं चिपके मलाई। ये देखें इस तरह ये हमारा दूध माशाल्लाह काफ़ी गाढ़ा हो गया है। अब मैं इसमें डालूँगी, ये मेरे पास 2 चम्मच घर का बना हुआ खोया। खोया भी इसमें बहुत ज़बरदस्त करेगा। आपके पास खोया नहीं तो आप ड्राइड मिल्क भी डाल सकते हैं इसमें। नहीं है तो आप, ये ऑप्शन है, आप पास ऐड डालें, नहीं तो कोई ज़रूरी नहीं है। बस मेरे पास पड़ा था इसलिए मैंने डाल दिया कि इसके साथ थोड़ा जायका और अच्छा बन जाएगा। दूध ज़्यादा गाढ़ा और मज़ा देगा इसको। इसकी रेसिपी खोए की मैं पहले दे चुकी हूँ आपको। ये देखिए माशाल्लाह से ये मिक्स भी हो गया है, दूध भी काफ़ी गाढ़ा हो गया। इसको मैं थोड़ा सा इसको और मिक्स कर लूँ पहले। ये खोया मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया। अगर कोई रह भी जाएगा तो वो हम उसके साथ दूध के साथ कर लेंगे, कॉर्नफ्लावर के साथ। ये मेरे जो हमने मिक्स किया, अब इसकी बारी आ गई है इसमें डालने की। तो मैं एक दफ़ा इसको मिक्स अच्छी तरह मिक्स कर लूँ। ये है, ये फूड कलर के साथ इसका जायका बहुत प्यारा लगेगा, कलर बहुत खूबसूरत लगेगा। कलर का तो कमाल, कलर का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए। खाने पीने वाली चीज़ों में कौन सा कलर अच्छा लगता है, कैसा खूबसूरती आनी चाहिए, तो वो चीज़ खूबसूरत हो तो खाने में दिल भी करता है। इसको हम पकाएंगे, गाढ़ा करेंगे। अब मैं इसको हिलाती जाऊंगी कि ये नीचे ना बैठे, क्योंकि इसमें खोया भी डल गया है, इसमें कॉर्नफ्लावर भी डल गया है। ये देखिए हमारा तैयार हो गया है, बिल्कुल क्रीमी इतना चाहिए क्योंकि ये ठंडा होकर गाढ़ा हो जाएगा। अब इसमें डालते हैं हम लोग बादाम, थोड़ा सा पिस्ता,
और डाल दिए मैंने बादाम पिस्ता। ये देख ले, इतनी इसका चाहिए, बिल्कुल ये क्रीमी। अगर आपके घर में मलाई है तो आप इजीली वो डाल सकते हैं। कि खोया नहीं है तो कलर भी ऑप्शन है, आप डालना है तो डालें, नहीं तो नहीं। ये सिर्फ कलर के लिए मैंने डाला, खूबसूरती के लिए। तो इसको करते हैं अब साइड पे। ये मैं अब दिखा रही हूँ, बाद में पहले फिर देख लें एक दफ़ा कि इतना चाहिए। ये फ्राई पैन में तेल ले लिया है, ये हल्का सा गर्म हो गया। अब हम जितने तोश है, मेरे पास 8 डबल रोटी के पीस है, अब इसको हम अच्छे से फ्राई करेंगे कलर अच्छा आने तक। तो माशाल्लाह से देखा कलर कितना खूबसूरत आ गया। अब हम इनको निकाल लेते हैं अच्छे से निचोड़ के। देखिए इसी तरह मैं सारे आपको बना के दिखाती हूँ। ये भी तैयार हो गए, इनको भी हम निकाल लेते हैं बाहर। दोनों हमारे अच्छे से तैयार हो गए हैं। ये हमारे सारे तैयार हो गए हैं इसी तरह ही। अब मैं इनको थोड़ा ठंडा हो ले फिर आपको दिखाती हूँ। अब हम इनकी कटिंग कर लेंगे दरमियान में रख के इस तरह। देखिए इजी तरीके से कट गया, ये देखिए ये कट गया, 2 इसे हो गए। इसी तरह मैं सारे काट लूँगी। ये मैंने सारे कटिंग कर लिए हैं। अब इनको करते हैं, डिश आउट करने का टाइम आ गया है। ये सामने हमने एक ट्रे ले लिया, इसको हम इसमें सेटिंग कर लेते हैं। ये देखिए इस तरह, जैसे आपका दिल चाहे वैसे ही आप इसको बना सकते हैं। ये देखिए इस तरह ये मैंने सेटिंग कर ली। इसके ऊपर हम डालेंगे अपना क्रीमी टेक्सचर्स इस तरह। ये देखिए इसी तरह मैं सब पे डाल के दिखाती हूँ। देखिए माशाल्लाह से कितना ज़बरदस्त लग रहा है। अभी इसको हम सेटिंग के लिए रखेंगे। इसके ऊपर थोड़े से बादाम डालते हैं, थोड़ा सा पिस्ता डालते हैं, थोड़ा सा और पिस्ता डालते हैं। ये देखिए माशाल्लाह से आज की रेसिपी बहुत ज़बरदस्त होगी। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद है तो ज़रूर आपने सब्सक्राइब करना, क्योंकि वो आपका प्यार होता है, हमारा इनाम होता है। तो ये देखिए माशाल्लाह से इसको हम रखेंगे 1 घंटे के लिए सेट होने के लिए, फिर आपको दिखाते हैं। तो माशाल्लाह से हमारा शाही टुकड़े तैयार हो गए हैं। तो चले इसको चेक करते हैं। तो अगर आपको हमारी वीडियो आज की पसंद है तो ज़रूर आपने सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना है। तो कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलना। ये देखिए माशाल्लाह कितना इजी हो गया है माशाल्लाह से। ये देखिए माशाल्लाह कितना ज़बरदस्त हो गया है। तो अगर आज की वीडियो पसंद आए तो ज़रूर मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना है। तो मिलते हैं फिर एक और वीडियो के साथ। नहीं तो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।